है कौन है? ए मेरी भैन की लाश है डिप्टी, जिन्हों कुछ बेगैरता ने बेआबरू करके कत्ल कर दिता है। कौन ने वो लोग? छेती दस सकू, मैं उन्होंने खिलाफ कानूनी कार्रवाई करांगा। ए छठ साहब, पहलो मरन वाली का चेहरा ते वेख लै, ए भी ते वेख तकदीर इंसान नल की मजाक करती है। शगुफ्ता, मेरी अखा की देख रही है? मैं तो बड़ी चावा नाल तेरी शादी की थी, ते तेरे बर्बादी इस तरह हो गई। ए शादी नहीं सी डिप्टी साहब, धोखा सी धोखा, जिदे रूप दुश्मन ने तुहाडे कोलों बदला लिया। सिरे किसे होर ने बन्ने ते सुहाग दी सेज ते शारी दा पुत्र ते ओदे दोस्त पहुंच गए सन। नहीं नहीं नहीं, बस कर तू, बस कर। मेरे कुछ और सुनने का हौसला नहीं। मैं उन्हें बगैर तनु जिंदा नहीं छटांगा, नहीं छटांगा। ए फर्ज मैं पूरा कर देता डिप्टी साहब, मैं भी तेनू अपनी भैन समझना सा। की अग्गू आप भरा बन गए, सानू सिर्फ कानून का मुहाफिज ही रहने दिता ही। मैं जान ना सक तुहाडे पैरों च कानून दियां बेड़ियां ने डिप्टी साहब। तुसीं उन्हां नूं कतल करन दी बजाय उन्हां नूं गिरफ्तार कर लेना सी ते उन्हां ने जिंदा बच जाना सी डिप्टी साहब, जेड़ा मेरी गैरत ने बर्दाश्त नहीं सी कर सकना। ऐसे नहीं मैं उन्हां नूं कतल कर दिता है। हुण तुसीं मैनूं उन्हां दे कतल दे जुर्म च गिरफ्तार करके अपने कानून का फर्ज पूरा कर दवो। मैनू केड़े ध्यान पा दिता अग्गू? कानून की नजर च तू एक मुजरिम है, पर एक भरा की नजर च तू एक असीम इंसान है। मैं तेरी असमत नू सलाम करता हूं। गिरफ्तार कर लो इन्हों। थाने च हाजरी ते कानून दियां हथकड़ियां कई बारी लगियां ने डिप्टी साहब, पर जेड़ी हथकड़ी अज लुआई है, इहदा स्वाद ही कुछ होर है।